क्या इस संडे मुंबई की वेस्टर्न सेंटर और हार्बर लाइन पर रहेगा ब्लॉक? मुंबई में बारिश का मौसम शुरू है और ऐसे में आप कहीं ना कहीं घूमने जाने की प्लानिंग जरूर करते होंगे, लेकिन उससे पहले इस संडे यानी कि 21 जुलाई 2024 को ये जान लीजिए कि वेस्टर्न सेंट्रल और हार्बर लाइन पर ब्लॉक रहेगा। सेंट्रल लाइन की बात करें तो माटुंगा से मुलुंड अप एंड डाउन फास्ट लाइन पर सुबह 11:05 से दोपहर के 3:05 तक ब्लॉक रहेगा। वही हार्बर लाइन पर CSMT बांद्रा चुनाभट्टी अप एंड डाउन लाइन पर सुबह 11:10 से शाम के 4:40 तक ब्लॉक रहेगा। ट्रांस हार्बर लाइन पर कोई भी ब्लॉक अनाउंस नहीं किया गया है। वही वेस्टर्न लाइन पर कोई भी डे ब्लॉक नहीं है, लेकिन सेंटर क्रूज माहिम अप एंड डाउन स्लो लाइन पर 20 से 21 जुलाई की रात 1 बजे से सुबह 4:30 तक ब्लॉक रहेगा।